एक तो हर तरफ नशा है, जिसको कि निर्माण कोई सरकार सारी कोई भी काम नहीं हुआ। मेन मुद्दा बिजली समस्या, पानी की समस्या, सीवरेज समस्या, सफाई वगैरह नहीं हो रही। गलियों में सारा कचरा ही कचरा पड़ा है। वो सफाई वाले कभी आ जाते हैं, कभी नहीं आते, कभी 3 दिन टपा देते हैं, कभी 4 दिन टपा देते हैं। और सड़कें का मुद्दा है कि नशाखोरी का, ये बीजेपी सरकार 10 साल में कुछ भी नहीं कर पाएगी। मेन मुद्दा बिजली, पानी, सड़क, यही है। नमस्कार, जनता रिपोर्टर में मैं हूं जशीना खान आपके साथ। इस वक्त हम मौजूद है कालांवाली मंडी में। जनता की रिपोर्ट आप तक पहुंचाने के लिए जनता रिपोर्टर आज पहुंचा है ग्राउंड में। विधानसभा चुनावों के लिए आइए आम आदमी का क्या कहना है, उनसे उनकी राय जानते हैं, विधानसभा से उनके मुद्दों के बारे में चर्चा करते हैं। आइए बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। क्या नाम है आपका? जी, मेरा नाम बप्पू है। विधानसभा चुनाव में इस बार आपके मेन जो मुद्दे होंगे वो क्या क्या रहेंगे? देखो, महंगाई का मुद्दा, ठीक है, क्योंकि महंगाई आसमान छू रही है। पेट्रोल के दाम देखो, सब्जियों के दाम देखो, किराने के दाम देखो, सभी बढ़ते चले जा रहे हैं। ठीक है, काम बिल्कुल जॉब से बढ़ाया जाता है। ठीक है, घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है। तो आप पार्टी को देखकर वोट करेंगे कि उम्मीदवार को देखकर वोट करेंगे? कौन ज़्यादा मायने रखता है? देखो, ना ही पार्टी ना ही उम्मीदवार, हम अपने मुद्दों को देख के वोट करें। जो हमारे साथ चलेगा, जो हमारे मुद्दों को सुनेगा, हम उनको वोट करेंगे। जो है जैसे उम्मीदवार जो पार्टियां बदल रहे हैं, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखो, पार्टियां बदलने वालों को तो कोई नहीं पूछ रहा है। क्या लगता है किसका पलड़ा भारी लग रहा है इस बार? पलड़ा तो शीशपाल का भारी है इस टाइम पे, कांग्रेस पार्टी के जो, ठीक है, लेकिन मुकाबले में है जिंदर सिंह जो है मुकाबले में, लेकिन जीत कांग्रेस की। क्या लगता है कांग्रेस जीत जाएगी? बिल्कुल कांग्रेस जीतेगी। मेरा नाम राजकुमार असीजा। राजकुमार जी, आपसे ये जानना चाहेंगे कि कालांवाली के जो मेन मुद्दे हैं विधानसभा चुनाव में वो क्या रहेंगे? ऐसा है, कालांवाली में जो मेन मुद्दा है, एक तो कालांवाली का कोई भी किसी तरह का कोई भी विकास नहीं हुआ है। हर तरफ गंदगी के ढेर हैं। जो भी विधानसभा में इस सीट से जीतता है, कालांवाली के विकास की ओर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है। तो आप जो है क्या चाहते हैं कि क्या क्या सुधार होने चाहिए कालांवाली में? हम चाहते हैं कि कालांवाली में एक तो हर तरफ नशा है, जिसको कि बिल्कुल रोकना चाहिए। हर गांव में, कालांवाली के साथ लगते क्षेत्र में, हर गली में, हर कूचे में नशा है जो पुरजोर बिक रहा है। तो सरकार से हम यही चाहेंगे कि इसको जल्दी से जल्दी बंद किया जाए। किसका पलड़ा भारी लग रहा है मंडी में? पलड़ा भारी तो ऐसे है कि ये सीट जो है हर बार कांग्रेस की झोली में ही जाती है, लेकिन इस बार कांग्रेस और बीजेपी में कांटे की टक्कर नजर आ रही है। आप किसको देखकर वोट देंगे? आप पहले उम्मीदवार को देखेंगे कि पार्टी को देखेंगे वोट देने के? नहीं, हम पार्टी को देख के वोट करेंगे भाई। कालांवाली के ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਮੁੱਦੇ ਆ ਉਸ ਇਸ ਵਾਰ ਕਿਹੜੇ ਰਹਿਣਗੇ? नशा जी, निर्माण नहीं कोई सरकार सारी रुके भी, पर कोई भी काम नहीं हुआ जी। मेन मुद्दा तो आई है, काम हुआ ही नहीं। कालांवाली में किसका पलड़ा भारी लग रहा है? मुकाबला बराबर है जी, कांग्रेस और भाजपा। आप किसको देखकर वोट देंगे, पार्टी को कि उम्मीदवार को? उम्मीदवार को। आपके लिए उम्मीदवार ज्यादा मायने रखता है? हाँ जी, काम करवाऊंगा क्या उम्मीदवार है? कौन सी वहाँ की पार्टी का की मतलब जी, काम ही ना कितना जी उम्मीदवार ने पार्टी की। नारायण गर्ग जी, आपसे ये जानना चाहेंगे कि कालांवाली के मेन मुद्दे जो है वो कौन से हैं? बिजली समस्या, पानी की समस्या, सीवरेज समस्या और एजुकेशन की समस्या। कालांवाली में किसका पलड़ा भारी लग रहा है इस बार? शीशपाल का। तो आप किसको देखकर वोट देंगे, पार्टी को देखेंगे कि उम्मीदवार को देखेंगे? मैं तो वोट दूंगा, बाईकाट करूँगा, कोई नेता काम नहीं कर रहा। कोई खास वजह इस बाईकाट की? बाईकाट की ये मंत्री लोग काम नहीं कर रहे। क्या आप पूरी तरह से इसका बाईकाट करने वाले हैं? आप फुल तरह। क्या लगता है किसका, कौन जीतेगा इस बार? शीशपाल जी। आप बाईकाट करने वाले हैं, आपको ये कैसे लग रहा है कि शीशपाल ही जीतेगा? उसकी हवा है, उसकी मार्केट कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव में जो इस बार पार्टियां बदल रही हैं नेता, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये सारे नेता लोग थक गए। मेरा नाम है डॉक्टर ज्ञानचंद अरोड़ा, कालांवाली। तो अरोड़ा जी, आपसे ये जानना चाहेंगे कि कालांवाली के जो मेन मुद्दे हैं इस पर कौन से रहेंगे?
देखो जी, कालांवाली के मुद्दे ये हैं, एक तो यहाँ सफाई वगैरह नहीं हो रही, गलियों में सारे कचरा ही कचरा पड़ा है। वो सफाई वाले कभी आ जाते हैं, कभी नहीं आते, कभी 3 दिन टपा देते हैं, कभी 4 दिन टपा देते हैं। इसलिए कालांवाली का मुद्दा यही है, एक पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है। शिविरों में पानी गंदा कभी मतलब नलकों में आ जाता है, उसका इंतजाम सही होना चाहिए। तो क्या लगता है आपको इस बार कालांवाली में किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है? देखो जी, टक्कर दोनों की है, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की टक्कर है। हम वोट उसी को देंगे जो हमारी कालांवाली मंडी का विकास करना चाहेगा। क्या लगता है कौन कर सकता है इस बार? देखो जी, जब वो जीतेंगे फिर ही पता लगेगा कौन करता है कौन नहीं करता। अभी तक तो हुआ नहीं, देखो अब क्या बनता है क्या नहीं बनता, कुछ नहीं कह सकते। आपके जो पूर्व विधायक रहे बलकौर सिंह जी, अब वो कांग्रेस में चले गए हैं, पार्टी बदली है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अरे भाई, उसके बारे में क्या बताएं, जो दल बदलू उसका क्या होता है सबको पता है क्या होता है। अश्विनी कुमार जी, कालांवाली के जो मेन मुद्दे विधानसभा में कौन से रहेंगे? एक तो चिट्टे का मुद्दा है जी, नशाखोरी का। ये बीजेपी सरकार 10 साल में कुछ भी नहीं कर पाएगी। नशा खत्म करने में बीजेपी विफल रही है जी। क्या लगता है इस बार जो जीतेंगे वो कर पाएंगे कुछ? सरकार कुछ करती नहीं जी, जित के घरे बहन सारे MLA कुछ नहीं करते। चिट्टे का सरकार बाकी जनता जी पुलिस सारे मिले हुए हैं सारे। विधानसभा चुनाव में कालांवाली में किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है? बीजेपी। आप किसको देखकर वोट देंगे? आपको उम्मीदवार देखकर कि पार्टी देखकर? उम्मीदवार देख कर। जो पहले वाले शीशपाल जी, उन्होंने काम तो किया नहीं जी, अब वोट लेने के चक्कर में यहाँ पे आते। राजकुमार जी, विधानसभा चुनाव में कालांवाली के मेन मुद्दे कौन से रहेंगे? मेन मुद्दे बिजली, पानी, सड़क, यही है मुद्दे। आप क्या देखकर वोट करेंगे, उम्मीदवार के पार्टी? पार्टी ज़्यादा मायने किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है सर? पलड़ा किसका भारी नजर आ रहा है? पलड़ा लगभग 60 पैसे तो बीजेपी और 40 पैसे कांग्रेस। जो उम्मीदवार पार्टियां बदल रही हैं उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? उनको नकार देंगे, सबको नकार देंगे। क्या नाम आपका? गंगा जी, क्या लगता है कालांवाली में इस बार के जो मेन मुद्दे हैं कौन से रहेंगे? बिजली, पानी की समस्या खराब है, पानी खड़ता खाता आम आदमी क्या कहता है, किसका पलड़ा भारी लग रहा है? कांग्रेस का। आप क्या देख के वोट करेंगे, पार्टी के उम्मीदवार? पार्टी ज़्यादा मायने